عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے لائق ہیں اور ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. درود و سلام ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. تو حمد و درود کے بعد آج کل جو بہت ہی ہاٹ ٹاپک ہے وہ کلائمیٹ چینج ہے، یعنی دنیا میں جو موسمی تبدیلیاں ایسے تیزی سے آ رہی ہیں، فلڈ آ رہے ہیں اور آگ لگ رہی ہیں جنگلوں میں. یہ موضوع ہے جو دنیا کے ٹاپ آف دی ایجنڈے پہ آ چکا ہے. اس سلسلے میں ہمیں بھی، مسلمانوں کو بھی اس پر غور کرنا چاہیے. حکومتیں اپنے حساب سے غور کر رہی ہیں اور جو ہے ہم ادارے، شخصیات، افراد، ہم سب لوگ اپنا اپنا حصہ اس میں ڈالیں، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا ہے کہ لوگوں کے اعمال کے نتیجے میں زمین پر فساد ظاہر ہو گیا ہے، اور یہ اس لیے اللہ تعالیٰ نے وہ فساد ان کو دکھا دیا ہے کہ جو کچھ انسان اپنا کرتا دھرتا ہے اس کا کچھ بدلہ یہاں بھی چکھ لے. اصل تو قیامت کے دن انسان کو فیس کرنا ہے اپنے اعمال کا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا. تو یعنی جو کچھ ہمارے ہی اپنے اعمال کا نتیجہ ہے، جو کلائمیٹ چینج، فلڈ، آگ اور ٹیمپریچر چینج اور مختلف قسم کے قدرتی حادثات کی شکل میں ہمارے سامنے آ رہا ہے، لہذا ہر انسان کو اس میں اپنا اپنا ادا کرنا ہے، اپنا اپنا رول ادا کرنا ہے. میں انشاءاللہ تعالی آپ کے سامنے وہ مختصر چیزیں پیش کروں گا جو ہم ہر انسان، ہر فرد، ہر مسلمان اپنی ذاتی زندگی میں کچھ، اپنی ذاتی زندگی کو چینج کر کے اس میں حصہ لے سکتا ہے اور زمین اور موسم کے جو حالات بدلتے جا رہے ہیں اس میں اپنا چھوٹا سا حصہ ڈال سکتا ہے. تو اس سے پہلے میں چاہوں گا کہ ہم سب بھی اس سے واقف ہوں اور یہ سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ نے زمین پر جب حضرت آدم علیہ السلام کو بھیجا تھا تو یا حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش سے پہلے ہی جو اناؤنسمنٹ ہوا تھا، انی جاعل فی الارض خلیفہ، قرآن کریم میں سورہ بقرہ میں شروع میں ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اناؤنس کیا کہ میں زمین پر ایک خلیفہ بناؤں گا. خلیفہ معنی خلفہ یا خلفو کے معنی ہوتے ہیں ایک دوسرے کے بعد رہنا، آنا جانا، اور دوسرے معنی خلیفہ کے یہ ہیں کہ جو اللہ کے نائبیت کا کردار ادا کرے گا زمین پر، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بحاف پر زمین کا انتظام اور اس کی اصلاح کرے گا. تو حضرت داؤد علیہ السلام کے بارے میں بھی آیا ہے قرآن کریم میں کہ یا داؤد ہو انا جعلنا کا خلیفہ فی الارض، اے داؤد نبی، ہم نے تمہیں زمین میں خلیفہ بنایا ہے. خلیفہ کے دوسرے معنی ہوتے ہیں اسٹیورڈ انگریزی میں، کہ ہم نے آپ کو اس کا نگراں اور نگہبان بنایا ہے. اور تیسرے معنی جو ہیں قرآن کریم میں جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انسان کے ذمے کام کیا ہے وہ آیا ہے، وہ اس میں یہ ہے کہ انا ارضنا الامانت علی السماوات والارض والجبال، ہم نے زمین و آسمان کے ذمے سینس آف رسپانسبلٹی، امانت پیش کی، لیکن انہوں نے، زمین و آسمان نے امانت کا بوجھ اٹھانے سے انکار کر دیا، لیکن انسان نے اس بوجھ کو اٹھا لیا. حقیقت میں انسان جو ہے، انہو کانا ظلوماً جہولا، انسان بڑا ہی ناواقف، جاہل اور ظلوم تھا، ظالم، ظلم کرنے والا تھا، یعنی اپنے اوپر ظلم کرنے پر تلا ہوا تھا. یعنی انسان حقیقت میں تو
नावाकिफ़ है कि दुनिया में उसकी ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं, और तो उसमें इनफरादी ज़िम्मेदारियाँ भी हैं और इज्तिमाही ज़िम्मेदारियाँ भी हैं। तो इज्तिमाही ज़िम्मेदारियाँ तो इज्तिमाही इदारे और हुकूमतें और कॉरपोरेशंस कर रही हैं और करेंगी, लेकिन हम इनफरादी तौर से अपना काम करते जाएं, हम अपना काम जो कर सकते हैं वो करते जाएं। तो इस सिलसिले में जब इंसान को ज़मीन पर बसाया है अल्लाह ताला ने, और अल्लाह ताला ने अपनी नेमतें दी हैं और रोज़ी रोटी के ज़राए फराहम किए हैं, तो इस वजह से यहाँ हमारी ज़िम्मेदारी होती है कि अल्लाह ने जो ज़मीन हमें घर के तौर से दी है उस घर की हिफाजत करें, उसकी लुक आफ्टर करें और उसका मेंटेनेंस करें। अगर ज़मीन का मेंटेनेंस हम नहीं करेंगे तो यही घर और ये छत जो है हमारे सरों पर आ गिरेगी और हमारे लिए तकलीफ़ का सबब बनेगी। तो आइए हम देखते हैं कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या सुन्नत हमारे लिए छोड़ी है कि हम ज़मीन पर ज़मीन वालों के साथ अच्छा सलूक करें। ज़मीन के इंसानों के साथ जो अच्छा सलूक करना है उसके बारे में तो है ही है, लेकिन हमारे माहौलियात, जानवर और वाइल्ड लाइफ, उनके साथ भी अच्छा सलूक करने का हुक्म दिया है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि अल मुस्लिमो मन सलेमल नासो मिन लिसानिही व यदिही, एक मुसलमान वो है जिसके हाथ से दूसरे लोग उसकी ज़बान से और उसके हाथ से महफूज हों। वल मोमिनो मन अमिनहु नासु अला दिमाहिम व अमवालिहिम, असल में मोमिन वो है जिसके ऊपर लोग अपनी जान और माल के सिलसिले में उन पर ट्रस्ट कर सके। अमीना, मोमिन से अमीन, अमीना से, यानी मुस्लिम से सलेमा और मोमिन से अमीना, यानी हमारे लफ्ज़ मुस्लिम और मोमिन के जो लफ्ज़ है उस लफ्ज़ के अंदर ही सलामती और अमन व अमान और अमानतदारी है। तो लिहाजा हमें बचपन से ही अपने आप को, अपने बाल बच्चों को अमानतदारी, दयानतदारी और दूसरों के साथ खैरखाही का सबक देते रहना चाहिए, याद दिलाना चाहिए, है ना। तो इस तरीके से गोया हमारे इंसानों के दरमियान ताल्लुकात दुरुस्त होंगे और ज़मीन पर फितना फसाद कम होगा, और हम जब अपने इन्वायरमेंट और जानवरों और दरख्तों और इन जो ज़मीन है उसके मसाइल हम गौर करेंगे तो उसके साथ भी हम इंसाफ करेंगे और उसको बेजा इस्तेमाल नहीं करेंगे। जैसे पानी है और रिस्क इन जो जो खाने पीने की चीज़ें हैं उन सब का इस्तेमाल मुतवस्सित दर्जे से करते रहेंगे। अल्लाह ताला ने ही सब कुछ ज़मीन में हमारे लिए चीज़ें पैदा की हैं और वदियत की हैं, हम उससे जो फ़ायदा उठाना ज़रूरी है वो करें, जो गैर ज़रूरी है ना करें। चनांचा इसराफ़ और तबजीर यानी फजूल खर्ची और लाउबालीपन, यानी रिसोर्सेज का, चाहे पानी हो, चाहे खाना हो, चाहे पैसे हो, इन सब चीज़ों का गैर शर्ई इस्तेमाल और गैर ज़रूरी इस्तेमाल जो है, ये हमारी अपनी ज़िम्मेदारी है कि ऐसा ना करें और सिर्फ़ अप्रोप्रिएट इस्तेमाल करें, सही इस्तेमाल करें, ताकि अल्लाह ताला ने जो ज़मीन में हमारे साथ करम किया है और जो अल्लाह सुबहानु ताला ने हमारे साथ हमारे लिए फैसिलिटीज़ बनाई हैं ज़मीन और आसमान की, और सारी चीज़ों को जो मुसख़्खर किया है, सख़्खर लकुम मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ध, अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए ज़मीन और आसमान में जो कुछ भी है सबको इंसान के खिदमत के लिए बना दिया है। अब अगर हम अपने खादिमीन से और हमारी चीज़ों से सही तरीके से बर्ताव रखेंगे तो ये हमारे लिए हमेशा हमेशा के लिए, जब तक भी अल्लाह ताला ने ज़िंदगी लिखी है, काम आएगी। लेकिन अगर हम उसका बेजा इस्तेमाल करेंगे तो मसलन पानी जो है उसको सही तरीके से इस्तेमाल करना और रनिंग टैप वाटर को बिला वजह पानी ज़ाय ना करना, बल्कि उतना ही पानी इस्तेमाल करना जितना ज़रूरत हो, खाना उतना ही पकाना या उतना ही लाना और रखना जितना खाया जा सकता हो, उसको फेंके जाने के लिए नहीं, उससे हिफाजत करनी चाहिए।
तो पानी का ज़िया करना, खाने का ज़िया करना, ये सब हमारे काबू में है और हम अपने अपने तौर से इन सब चीज़ों में अच्छाई कर सकते हैं। ये गोया हमारा कंट्रीब्यूशन होगा। आइए और देखते हैं कि हम मसलन चाय के लिए पानी गर्म करते हैं कैटल में, तो कैटल जो है जब पानी गर्म करते हैं तो पूरी कैटल भर के ना गर्म करें, उतना ही गर्म करें जितना जो है हमारे लिए ज़रूरत है, जितना उस वक्त चाय बनानी हो। क्योंकि अगर हम हर वक्त पूरी पूरी कैटल एक एक लीटर पानी गर्म करेंगे तो उससे इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल और पानी यानी हीट का ज़िया होगा और हम एक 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 प्याली चाय उससे पीते हैं। तो इसी तरह ये सब चीज़ें चंद छोटी छोटी टिप्स हैं जिसको हम अपनी ज़िंदगी में ला सकते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस ज़माने में अरब में, आज भी पानी की कमी है और शॉर्टेज है, और दुनिया में और भी बहुत सी जगहों पर पानी का शॉर्टेज है, और इतने नहीं है कि इंसान जो है बग़ैर सोचे समझे और पूरा इस्तेमाल करे। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की सुन्नत में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है एक हाफ लीटर या थ्री क्वार्टर ऑफ ए लीटर यानी 700 मिलीलीटर एक बर्तन था, उसको मुद कहते थे, मुद मुद्दन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसमें जितना पानी आ जाता था उससे वुजू कर रहे थे। आज अगर मैं चैलेंज करूं कि हम हाफ ए लीटर पानी में वुजू कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। हमारे एक ही वुजू पर हम हाफ ए लीटर पानी खर्च कर देते हैं। चुनांचा एवरेज जो रनिंग टैप से जो पानी खर्च होता है वो तकरीबन कई लीटर हो जाता है एक वजू पर। तो ये थोड़ा सा हमारी ज़िंदगी में जो गैर ज़रूरी इस्तेमाल है पानी और खाने का, वो अगर हम कम करें तो ज़मीन के जो रिसोर्सेज होंगे वो गोया हम सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे, और वो शुक्र भी अदा करेंगे, और ज़मीन के रिसोर्सेज को हम ज़ाये भी नहीं करेंगे। इसी तरह जो अल्लाह सुबहान तआला ने हमें नेमतें दी हैं माल दौलत की और चीज़ों की, उसे बिला वजह खर्च न किया जाए, गलत जगहों पे न खर्च किया जाए, तो ये भी गोया यानी शैतान के वसवसों और शैतानी उससे बचते हुए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक हम करेंगे। जैसे कि इसके अलावा जैसे हमारी ज़िंदगियों में जो अखलाकियात के दुरुस्त होने का मसला है, उससे भी गोया हमारे आपस के ताल्लुकात दुरुस्त होते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि सच बोलना जो है वो नेकी की तरफ ले जाता है, और नेकी जो है वो जन्नत की तरफ ले जाती है। इंसान सच बोलता रहता है, सच बोलता है ज़िंदगी भर, यहाँ तक कि उसे सिद्दीक कहा जाता है, बहुत ही सच्चा पक्का मुसलमान है। और इंसान झूठ बोलता रहता है, यहाँ तक कि झूठ जो है उसे बुराइयों की तरफ ले जाती है, और जो बुराइयाँ जो हैं वो उसे जहन्नम में ढकेल देती हैं। और इंसान झूठ बोलता रहता है यहाँ तक कि अल्लाह के नज़दीक उसको झूठों में शुमार किया जाता है। चुनांचा यानी झूठ बोलना जो है वो जिस तरह की अखलाकन बुरा है, इसी तरह हदीस शरीफ में आता है कि उसमें फिजिकल फिल्थ यानी उसके अंदर एक बदबू है जिस उसमें झूठ बोलने में, कि इज़ा कज़बल अब्दु तबाअदा अन्हुल मलिकु मीलान, जब इंसान झूठ बोलता है तो उससे फरिश्ता 2 मील दूर भाग जाता है, क्योंकि उसकी झूठ की जो बदबू है उससे उसको वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। जब वो बात ख़त्म करता है तब वो आता है। तो इसी तरह जो चीज़ें अल्लाह ताला ने हमें दी हैं उसको दूसरों के साथ शेयर करना, सदका खैरात करना और रिश्तेदारों का ख्याल रखना, ये भी गोया यानी इन्वायरमेंटल फ्रेंडलीनेस और यानी क्लाइमेट के को इम्प्रूव करने की तरफ एक कदम है। जैसे कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, माना कसत सदक़तुम में मालिन, कभी चैरिटी और खैरात में पैसा देने से पैसा कम नहीं होता है बल्कि वो महफूज हो जाता है अल्लाह के नज़दीक। वमा ज़ाद अल्लाह अब्दन बेअफ़्विन इल्ला इज़्ज़ा, और इंसान जो है दूसरों को अगर माफ़ करता रहे तो उसकी इज्जत बढ़ती जाती है। वमा तवाज़ा अहदुन लिल्लाह इल्ला रफ़अहुल्लाह, कोई भी अल्लाह के लिए जब तवाज़ो इख्तियार करता है यानी ह्यूमिलिटी
और तवाज़ु अख्तियार करता है, किब्र और लोगों की तहकीर से बच जाता है, तो वो उसको अल्लाह सुभान व तआला मुअज़्ज़ज़ और मुकर्रब कर देते हैं। तो ये तो चंद अखलाकी बातें हैं। फिर रिसोर्सेज के इस्तेमाल करने के सिलसिले में, जैसे कि मैंने अर्ज किया कि अगर हम मसलन पानी और पानी के गर्म करने, वुज़ू करने और खाने पीने की चीज़ों में वेस्टफुल ना होने, इसके अलावा आइए हम देखते हैं कि हम जब कभी ज़रूरतन और गैर ज़रूरी कार का जो इस्तेमाल करते हैं, तो उससे भी जो CO2 एमिशन होता है, एमिशन जो जिसकी वजह से ज़मीन में गर्मी बढ़ रही है, जब हम गाड़ी चला रहे हों या रुक गए हों या कहीं इंतज़ार कर रहे हों तो गाड़ी को इंजन ऑन रहता है, उसकी वजह से भी पोल्यूशन यहाँ बढ़ रहा है, जिससे कि इंसानों के सांस लेने में और फेफड़ों की बीमारियां लोगों को हो रही हैं। तो पोल्यूशन जो फिज़ा में जो पोल्यूशन है वो हमारी कभी कभी गफलत और बेतवज्जुही की वजह से बढ़ जाता है, और चुनांचे जब जब इंसान को ज़रूरत ना हो इंजन गाड़ी का ऑफ होना चाहिए, ताकि इससे ये ना हो कि बस चंद मिनट जो हम बैठे हैं अपनी गफलत की वजह से उसको भूल जाएं खुद। यानी मैं भी कभी कभी भूल जाता हूँ, और मैं ये याद दिलाने के लिए आपको आपके सामने ये बात कर रहा हूँ कि जब वुज़ू करें तो पानी को सही इस्तेमाल करें, पीने और दूसरी चीज़ों के सिलसिले में भी, धोने के सिलसिले में भी पानी को उतना ही इस्तेमाल करें जितना ज़रूरी हो, और इसी तरह खाने खाने के सिलसिले में, ख़रीदने रखने पकाने के सिलसिले में भी उतना ही इस्तेमाल करें, बनाएं जितना ज़रूरत हो, या खुद खाएं या खिलाने के हो, बल्कि खाने और दूसरी चीज़ों का तोहफा तहायफ देना, उस सिलसिले में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हिदायत दी हैं कि उससे मोहब्बतें बढ़ती हैं, उस करने से ज़मीन में ज़मीन यानी एक्स्ट्रा जो खाना हो उसको दूसरों के साथ शेयर करने से एक दूसरे के दरमियान मोहब्बत और उल्फत बढ़ती है। तो ये सब चंद चीज़ें हैं जो मैं आपकी तवज्जो के लिए आपके सामने पेश कर रहा हूँ। ये हम हर फर्द और हम में से हर बच्चा, बड़ा, बूढ़ा, मर्द, औरत, सब लोग इसको कर सकते हैं, और इसको करने से हमारे खुद अपने ज़ाती आमाल और हिसाब कम होगा, और हमारे लिए जो ज़मीन ज़मीन और माहौलियात में जो कुछ उसके बुरे असरात हैं वो भी, उससे भी इंसान बच जाएगा। तो इसके अलावा जैसे अगर हम ये जो चीज़ें मैंने अभी आपके सामने शेयर की हैं इसको हम एक दूसरे के साथ शेयर करें और लोगों को तवज्जो दिलाएं कि हम अपनी ज़िंदगियों में सिर्फ ज़रूरी ही काम करें, लायानी और गैर ज़रूरी चीज़ों से बचें, जैसे कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मिन हुस्न इस्लामिल मरए तर्कहु मा ला यानी है। इंसान के दीन इस्लाम में अच्छाई की दलील यह है कि वो गैर ज़रूरी चीज़ों और टाइम वेस्ट करना, चीज़ों को वेस्ट करना, और जो चीज़ें गैर ज़रूरी हों अपनी ज़िंदगी में, गैर ज़रूरी मुलाकातें, गैर ज़रूरी ज़्यारतें और वक्त और रिसोर्सेज, पैसा और खाना या दूसरी चीज़ों का ज़िया जिसमें होता हो उससे बच जाए। और तो ये भी गोया यानी खैर अपनी ज़िंदगी में फोकसिंग जिसे कह सकते हैं हम, कि जैसे पैंडमिक के ज़माने में जब हमें जाना आना यानी कोविड के ज़माने में लॉकडाउन जो था, तो जाने आने की जो ममानियत थी तो हमने खुद ही अपने घरों में नमाज़ों का अहतमाम और सब किया, और उसका इस्तेमाल भी किया और करते रहे हैं, और एक उसके गैर ज़रूरी विजिट से बच कर भी हमने अपने अपने आप को, अपने कामों को और अपना ताल्लुक़ अल्लाह सुबहान तआला से जोड़ने और उसको इम्प्रूव करने, तिलावतें करने, नमाज़ें पढ़ने, मस्जिदें बंद थी एक ज़माने में तो हमने घरों में वो जो अहतमाम किया है, ये भी गोया अल्लाह ताला की तरफ से एक हमारे लिए मौका था कि हम अपनी ज़िंदगी में फोकस हो जाएं, जैसे कि अल्लाह सुब्हानहु तआला ने कुरान करीम में फरमाया है, अलम यानि लिल्लज़ीना आमनू अन तख्शा कुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाहि वमा नज़ल मिनल हक़। क्या अभी भी वक्त नहीं आया है मुसलमानों के लिए, मोमिनीन के लिए, कि उनके दिलों में
अल्लाह का डर पैदा हो जाए और उनके दिल नरम हो जाएं, जो कुछ कुरान में आया है, अंतक्षा कुलूलहुम लज़िक्रिल्लाह, कि उनके दिलों में नरमी आ जाए अल्लाह के ज़िक्र के लिए और जो कुछ कुरान में कुरान की आयतें नाजिल हुई हैं उसके इताअत में उनके दिलों में नरमी पैदा हो जाए। चुनांचा हमारा और आपका तजुर्बा है कि जब हम ज़िक्र करते हैं तो उसकी वजह से अल्लाह सुबहानहु ताला की जो याद और जो हमारा ताल्लुक़ अल्लाह सुबहानहु ताला से जुड़ता है और उससे हमारे दिलों में नरमी आती है और उसकी वजह से दिल पसीज जाता है और हमारे दिलों में अल्लाह और रसूल की मोहब्बत भी पैदा होती है। तो ज़िक्र के ज़रिए, तिलावत कुरान के ज़रिए, जिसको कि हमने माशाल्लाह पिछले लॉकडाउन के ज़माने में उस ज़माने में सब कुछ देख लिया है कि उसकी क्या बरकात हैं। ज़िक्र और तिलावत के साथ साथ जो है वो हमने यानी ये भी देखा कि ज़िक्र और तिलावत के साथ दुआओं का भी अहतमाम हमने किया, इस्तग़फ़ार का अहतमाम किया। इस्तग़फ़ार का करने से जो है हमारे हालात दुरुस्त हो जाते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मन लाज़म अल इस्तग़फ़ार जाल अल्लाहु लहू मखरजम मिन कुल हम मिन व गम, जो भी अपने ऊपर इस्तग़फ़ार लाजिम करार दे देता है तो अल्लाह ताला उसको हर गम और हर मुश्किलात से निकलने का रास्ता बता देता है। अल्लाह ताला हम सबको अपने ज़िक्र, फ़िक्र, इबादत और ज़मीन के जो रिसोर्सेज हैं उसको अप्रोप्रिएटली यानी प्रॉपरली इस्तेमाल करने की तौफीक इनायत फरमाए, फजूल खर्ची और ज़िया से हमें बचाए और गैर ज़रूरी चीज़ें और गैर ज़रूरी चीज़ों को कम से कम अपनी ज़िंदगी से हटा कर ज़िंदगी को, ज़िंदगी के अवकात को, ज़िंदगी में जो हमारे पास वसाइल हैं उनको सिर्फ इन प्रोडक्टिव और मुफीद चीज़ों में हम इस्तेमाल करें। वक्त और पैसा और जो वसाइल हैं और हमारी जो तवज्जुहात हैं वो सब हमें अपने खालिक की ज़िक्र और फ़िक्र में गुजरे, जिसकी वजह से हम गोया अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे। अल्लाह सुबहानहु तआला ने फरमाया है, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें नेमतों में इजाफ़ा करूँगा, वला इन कफरतुम फ़इन्न अज़ाब अल्लाह लशदीद, अगर तुम नाशुक्री करोगे तो अल्लाह का अजाब जो है, अल्लाह की तरफ से जो सज़ा है वो भी बहुत शदीद है। नाशुक्री की वजह से हमारे हाथों से वो नेमतें छीन जाती हैं। जब भी हम नाशुक्री करते हैं तो आइंदा उससे हम महरूम हो जाते हैं, और शुक्र अदा करने से, जैसे कि हदीस शरीफ में आता है कि इन्नल रजुला इन्नल अब्दा ला याकुलु लुक्मतन औ यशरबु शुरबतन फयहमिदुल्लाह तआला अलैहि फयशकुरुहुल्लाह, दैट इंसान जब एक लुक्मा खाता है या एक घूंट पानी पीता है और अल्हम्दुलिल्लाह कहता है तो गोया अल्लाह सुबहानहु ताला कि इन नेमतों का एक यानी कदरदानी का इजहार किया, अल्लाह सुबहानहु ताला उसकी काफ़ी कदरदानी करते हैं। हमारे शुक्र की और हमारे अल्हम्दुलिल्लाह कहने की कदरदानी करते हैं और हमारे लिए उन नेमतों को मुसलसल बढ़ा देते हैं। तो जिस तरह की और चीज़ें इंसान को इंसान के अपने आमाल, अपने ख़ानदान के और अपने माहौलियात के और इस ज़मीन की जो क्लाइमेट के जो मसाइल हैं, माहौलियात के जो मसाइल हैं, उसमें सबसे ज़्यादा केयरफुल और सबसे ज़्यादा ख्याल रखने वाला उन लोगों को होना चाहिए जो ईमान वाले हैं, क्योंकि जो लोग ईमान नहीं रखते हैं और वो ईमान यानी योमिल हिसाब पर उनको ईमान नहीं है तो वो बिला हिसाब खर्च करते हैं, बिला फजूल खर्ची बहुत करते हैं। आज देख लीजिए कि दुनिया में किस तरह कंपटीशन है फजूल खर्ची और दूसरी चीज़ों को करने का। तो अल्लाह ताला हमें बचाए कि हमें हम किसी फजूल खर्ची और वक्त और वसाइल और चीज़ों को ज़ाय करने से बचा लें और सही ज़िंदगी के अवकात और वसाइल को उस तरह इस्तेमाल करें जैसे इस्तेमाल होना चाहिए, ताकि हम भी अल्लाह के नज़दीक सुरखरू हों और हमारे इर्द गिर्द जो माहौलियात हैं वो भी हमारे लिए
मुफीद रहे और उसकी वजह से हम पर कोई सज़ा न मुसलत हो। आज हम इस प्रोग्राम के पहले सेगमेंट की तरफ के एंड की तरफ जा रहे हैं। इंशाल्लाह चंद सेकंड के बाद फिर हम हाजिर होंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।